बाइबल पाठ है रोमियो 8 अध्याय 12 से 16 पद, जहाँ पर लिखा है, इसलिए हे भाइयों, हम शरीर के कर्जदार नहीं कि शरीर के अनुसार दिन काटें, क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे तो मरोगे। यदि आत्मा से देह की क्रियाओं को मारोगे तो जीवित रहोगे। इसलिए कि जितने लोग परमेश्वर की आत्मा के चलाए चलते हैं वे ही परमेश्वर के पुत्र हैं। क्योंकि तुमको दासत्व की आत्मा नहीं मिली कि फिर भयभीत हो, परंतु लेखपालकपन की आत्मा मिली है, जिससे हम हे अब्बा, हे पिता कहकर पुकारते हैं। आत्मा आप ही हमारी आत्मा के साथ गवाही देता है कि हम परमेश्वर की संतान हैं। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, जीसीएन टीवी दर्शकों और मानवीन टीवी दर्शकों, आप वास्तविकता में आशीषित लोग हैं। आप में से ज्यादातरों ने सुसमाचार प्रचार को किसी से सुना और उसे ग्रहण किया और प्रभु को ग्रहण किया। परंतु यद्यपि अभी आपने प्रभु को ग्रहण नहीं भी किया है अपने उद्धारकर्ता के रूप में, तो भी आप यहाँ पर इस कलीसिया में प्रभु से मुलाकात करने के लिए है। ये वास्तविकता में आशीष है कि हम परमेश्वर पर विश्वास कर सकते हैं इस शारीरिक संसार में, जो कि आत्मा है। आत्मिक संसार हमारी नंगी आंखों से दिखाई नहीं देता। अगर परमेश्वर आपकी आत्मिक आंखें खोलें तो आप देखने के योग्य हो पाएंगे, लेकिन नंगी आंखों से आप उसे देख नहीं सकते हैं। इसलिए जो अदृश्य है उस पर विश्वास करना यह महान आशीष है, जैसे कि मानो वो वास्तविक हो। पहला पत्रस 1 अध्याय 8 पद में प्रेरित पत्रस ने कहा, उससे तुम बिन देखे प्रेम रखते हो। बिना देखे उससे प्रेम रखते हैं। कौन? वो आप हो। और अब तो उस पर बिन देखे भी विश्वास करके ऐसे आनंदित और मग्न होते हो जो वर्णन से बाहर और महिमा से भरा हुआ है। ये आप हो, आप सब हो जो यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, विशेष तौर पर वो जो बिना संदेह के विश्वास करते हैं। इसलिए प्रेरित पत्रस उनकी प्रशंसा कर रहा है और उत्साहित कर रहा है उनके विश्वास को। आप परमेश्वर और प्रभु से अपनी आंखों से प्रत्यक्ष रूप से नहीं मिले, लेकिन आप उस पर विश्वास करते हैं और उनसे प्रेम करते हैं। रोमियो 8 अध्याय 16 पद कहता है, आत्मा आप ही हमारी आत्मा के साथ गवाही देता है कि हम परमेश्वर की संतान हैं। यहाँ पर हमारी आत्मा के साथ, हमारी हृदय के साथ नहीं, हमारी आत्मा के साथ। इसलिए यह हमारा हृदय है जिसमें एक हिस्सा होता है जो आत्मा के द्वारा जोता गया है और दूसरा हिस्सा है जो असत्य का और अंधकार का है। अंधकार जो हम में है इनकार करता है कि हम परमेश्वर की संतान हैं। इसलिए पवित्र आत्मा स्वयं आत्मा में हमारे साथ गवाही देता है कि हम परमेश्वर की संतान हैं। पवित्र आत्मा हमें एहसास कराता है कि परमेश्वर हमारा पिता है और हम उसकी संतान हैं। लेकिन शारीरिक विचार वो बाधित करते हैं हमें पवित्र आत्मा की इस शिक्षा को सुनने में। वो हमें बाधित करते हैं कि हम परमेश्वर पर विश्वास करें और यह महसूस करने में कि वह हमारा पिता है। ये सारी की सारी बातें शारीरिक विचारों के कारण हैं। शारीरिक विचार जो आपके मन में उत्पन्न होते हैं, जैसे कि रोमियो 8 अध्याय में लिखा गया है कि शारीरिक विचार परमेश्वर के बैरी है और परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आइए अब हम अलग अलग स्तर के शारीरिक विचारों को देखेंगे जिन्हें हमें नाश करना है पवित्र आत्मा की आवाज को सुनने के लिए। आपको अवश्य ही अपने शारीरिक विचारों को नाश कर देना है। यह आपको बाधित करते हैं आपके मसीह जीवन में। वो आपको बाधित करते हैं आत्मा में जाने से। जब तक आप अपने शारीरिक विचारों को नाश ना करें, आप कभी भी आत्मा में नहीं जा सकते। केवल तब जब आप अपने शारीरिक विचारों को नाश करते हैं, आप आत्मा में जा सकते हैं और तेजी के साथ जा सकते हैं। शारीरिक विचारों को नाश करना इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन आप क्यों इसकी वजह से मुश्किल में आते हैं अपने मसीह जीवन में? आज शारीरिक विचारों के उन स्तरों में से मैं आधारित स्तर के बारे में बात करूंगा। मैं प्रभु के नाम से प्रार्थना करता हूं कि जो आपके पास शारीरिक विचार है आप उन्हें नाश करो। पिता परमेश्वर और उद्धारकर्ता प्रभु यीशु पर और अधिक भरोसा रखो और उसकी ऐसी संतान बनो जो परमेश्वर से बहुत प्रेम रखते हैं। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, पिछले सत्र में मैंने आपको बखान दिया था कि पवित्र आत्मा की आवाज और शैतान की आवाज लोगों को नियंत्रित कैसे करती हैं। अगर हमारे हृदय में असत्य है
तो सबसे पहले हमारे पास हमारे मन में शारीरिक विचार होंगे जब हम कुछ देखते हैं या कुछ सुनते हैं। आपके मन में आपके पास इच्छा होती है पवित्र आत्मा के अनुसार चलने की, और दूसरी इच्छा होती है शैतान के अनुसार चलने की। मेरा मतलब है सत्य और असत्य। इसलिए यदि आपके मन में असत्य है तो जब आप कुछ देखते और सुनते हैं, आपके शारीरिक विचार आपके मन में सबसे पहले आते हैं। आप देखते हैं और जब सुनते हैं तो आपके मन में सबसे पहले शारीरिक विचार आते हैं। यद्यपि पवित्र आत्मा हमें अपनी आवाज़ हमारे हृदय में देता है, लेकिन सबसे पहले हमारे मन में शारीरिक विचार आते हैं और वो पवित्र आत्मा की आवाज़ को रोक देते हैं, इसलिए वह आपको आवाज़ नहीं सुनने देंगे। शारीरिक विचार का होना घर के मुख्य द्वार को खोलने के समान है शत्रु, दुष्ट और शैतान के लिए, कि हम उनका अंदर स्वागत करें। इसका अर्थ यह है कि हम शैतान की आवाज़ के लिए द्वार खोल रहे हैं कि वह हमारे हृदय में पहुंचे। इसीलिए मेरा मतलब है हमें एहसास करना है कि किस प्रकार के शारीरिक विचार हमारे पास है और उन्हें हमें नाश करना है। इस सत्र के बाद हम शारीरिक विचारों को देखेंगे अलग अलग उदाहरणों के साथ। शारीरिक विचार जो उत्पन्न होते हैं वो प्रत्येक के विश्वास के परिमाण के अनुसार अलग अलग होते हैं। इसीलिए आपने विश्वास के स्तरों के बारे में सुना समर रिट्रीट में, इस बार विशेष तौर पर पहले, दूसरे, तीसरे विश्वास के स्तर के बारे में। आपने चौथे और पांचवें विश्वास के स्तर के बारे में ज़्यादा नहीं सुना क्योंकि समय खत्म हो रहा था। शारीरिक विचार जो सबसे पहले मन में उत्पन्न होते हैं वो प्रत्येक के विश्वास के परिमाण के अनुसार अलग अलग होते हैं। यह इसीलिए क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति के पास जो सत्य का माप जो जोता गया होता है वो व्यक्तिगत रूप से अलग अलग होता है। आपका हृदय कितना सत्य और असत्य से भरा हुआ है, यह व्यक्तिगत रूप से प्रत्येक के विश्वास के परिमाण के अनुसार अलग अलग होता है। आइए मैं विश्वास की तुलना एक सेब से करता हूँ। विश्वास के परिमाण की तुलना पूरे सेब के आकार से की जा सकती है और सत्य का परिमाण जो हृदय में जोता गया है उसकी तुलना सेब के गूदे से की जा सकती है। इसलिए सत्य का परिमाण जो हृदय में जोता गया है उसकी तुलना सेब के गूदे से की जा सकती है। जितना अधिक हमारा हृदय सत्य से जोता होगा उतने कम हमारे पास शारीरिक विचार होंगे और हल्के रूप से होंगे। हालांकि हम साफ रूप से शारीरिक विचारों के स्तरों को विश्वास के परिमाण के अनुसार अलग अलग 5 स्तरों में नहीं कर सकते हैं। लोग अलग अलग प्रकार के असत्य के ज्ञान को जैसे जैसे वो पलते बढ़ते हैं अपने अंदर डालते हैं, और साथ ही यद्यपि उनका विश्वास बढ़ भी जाए किसी सीमा तक, तो भी उनके पास कोई निश्चित शारीरिक विचार हो सकते हैं जिन्हें वो दूर नहीं कर सकते। कुछ लोगों के पास गहरी जड़ें होती हैं बैर की, और वो आसानी से न्याय करने के विचारों को दूर नहीं कर पाते। या फिर यद्यपि वो नए विश्वासी हो, उनमें भी कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके पास ज़्यादा बैर नहीं होता, वो दूसरों को भलाई की दृष्टि से देखते हैं। ज़्यादातर यह उनके वातावरण के कारण होता है। वो अच्छे वातावरण में पलते बढ़ते हैं, उनके माता पिता लड़ाई झगड़ा नहीं करते और वो ज़्यादा मुश्किलों और कठिनाइयों का सामना नहीं करते। वो लोग संभावित तौर पर महानता से दूसरों से बैर नहीं रखते, इसलिए उनमें ज़्यादा बैर नहीं होता है। इसलिए वो दूसरों को भले हृदय से देखते हैं। कुछ लोग यद्यपि वो नए विश्वासी क्यों ना हो वो इस तरह से होते हैं, लेकिन दूसरे लोग वो बैर से भरे रहते हैं। उसी प्रकार से यद्यपि व्यक्तिगत रूप से उनमें अंतर हो तो भी शारीरिक विचार अलग अलग स्तरों में आपके विश्वास के परिमाण के अनुसार बांटे जा सकते हैं। सबसे पहले स्तर का शारीरिक विचार वो विचार होता है जो आपको परमेश्वर पर विश्वास करने में बाधित करता है। ये शारीरिक विचारों के सबसे निचले स्तर का शारीरिक विचार है जिसे हमें नाश करना है पवित्र आत्मा की आवाज को सुनने के लिए। बहुत से संसारिक लोग परमेश्वर पर विश्वास नहीं करते। इस तरह के शारीरिक विचारों के कारण हालांकि कुछ ऐसे होते हैं जो चर्च जाते हैं लेकिन उन्होंने विश्वास प्राप्त नहीं किया है कि वो उद्धार पाएं। इस तरह के लोगों के विचार भी यहाँ पर पहले स्तर से संबंध रखते हैं। वो चर्च जाते हैं लेकिन उनके पास उद्धार का विश्वास नहीं होता।
वो जानते हैं बहुत अच्छे से ज्ञान के रूप में, वो बाइबल पढ़ते हैं, संदेशों को सुनते हैं, लेकिन उनके पास विश्वास नहीं होता है उद्धार का। वो लोग जो पाप करते हैं, मृत्यु की ओर ले जाने वाले, वो इस तरह के मामले में पाए जाते हैं। वो जानते हैं उद्धार के बारे में, स्वर्ग नर्क के बारे में, वो जानते हैं इस बात को कि वो नर्क जाएंगे अगर वो पाप करेंगे, लेकिन तो भी वो पाप करते हैं क्योंकि उनके पास आत्मिक विश्वास नहीं होता। बाइबल कहती है कि अगर आप वास्तविकता में विश्वास करते हैं तो आप पाप नहीं कर सकते। आप कभी भी ऐसे पाप नहीं कर सकते। पाप करने का, ऐसे जो आपको नर्क में ले जाएं, ऐसा कोई मौका ही नहीं है अगर आपके पास विश्वास है। मैं कल्पना भी नहीं कर सकता आप कैसे पाप कर सकते हैं। आप नर्क जा सकते हैं उसके लिए। बाइबल साफ रूप से कहती है कि उनके लिए प्रार्थना मत कीजिए जो मृत्यु की ओर ले जाने वाले पाप करें, उसके लिए प्रार्थना मत करो। पुराने नियम में, नए नियम में, यूहन्ना की पहली पत्री में भी ऐसे पाप क्षमा नहीं हो सकते। इसीलिए अगर आपके पास आत्मिक विश्वास है, आप कभी भी मृत्यु की ओर ले जाने वाले पाप नहीं कर सकते, कभी भी नहीं, कभी नहीं। इसीलिए इस तरह के लोग केवल शारीरिक विश्वास के साथ चर्च जाते हैं, जो उनके दिमाग में होता है, उनके हृदय में आत्मिक विश्वास के द्वारा नहीं, जिससे वो उद्धार पा सकें। ये शारीरिक विचार ज्यादातर इस संसार की ज्ञान और सिद्धांतों से उत्पन्न होते हैं। दूसरा कुरिन्थियों 10 अध्याय 5 पद कहता है, सो हम कल्पनाओं को और हर एक ऊंची बात को जो परमेश्वर की पहचान के विरोध में उठती हैं, खंडन करते हैं। ये सारी की सारी चीजें अहंकार है। मान लीजिए कोई न्याय और निंदा कर रहा है दूसरों की, तो फिर यह व्यक्ति पूरी चरम तक पहुंच जाता है अहंकार में। आपके विषय में क्या है? याकूब की किताब साफ रूप से कहती है कि हम न्याय और निंदा ना करें, बकवाद ना करें। न्याय करना, नालिश करना, ये वो काम है जिसे केवल परमेश्वर करता है। परमेश्वर हृदय को देखता है। परमेश्वर बाहरी प्रकटीकरण को नहीं देखता है लोगों के, वो हृदय को जांचता है। इसीलिए उसका न्याय सही है, वो सही से न्याय करता है। केवल परमेश्वर ही न्याय है, लेकिन लोग न्याय करते हैं, नालिश करते हैं। इसका अर्थ यह है कि लोग न्याय बन गए हैं। केवल परमेश्वर ही न्याय है, लेकिन लोग परमेश्वर की ओर से न्याय कर रहे हैं। वो कितने अहंकारी है। ये परमेश्वर के समान या परमेश्वर से ऊंचा होने वाली बात हो गई। वो अपने मसीह जीवन में इस तरह से जीते हैं, लेकिन वो एहसास भी नहीं करते कि वो इतना गंभीर पाप कर रहे हैं। वो केवल न्याय करते हैं, नालिश करते हैं, बकवाद करते हैं, जैसे कि मानो वो लोगों का मन पढ़ रहे हो। कभी कभार वे उचित हो सकते हैं, लेकिन 10 में से अगर वो 5 बार ही उचित हो तो इसका अर्थ यह है कि वो 5 बार गलत है। साथ ही साथ अगर वो आत्मा के जन का न्याय करते हैं, नालिश करते हैं, वो कभी भी उचित नहीं हो सकते। मान लीजिए उन्होंने 10 चीज़ों का न्याय किया है, वो 10 की 10 गलत होगी। सही होना, उसमें उचित होना असंभव है। सो हम कल्पनाओं को, हर एक ऊंची बात को जो परमेश्वर की पहचान के विरोध में उठती हैं, खंडन करते हैं और हर एक भावना को कैद करके मसीह का आज्ञाकारी बना देते हैं। हर एक भावना को कैद करके मसीह का आज्ञाकारी बना देते हैं। यहाँ पर क्यों ऐसा लिखा है कि हमें हर कल्पनाओं को, हर ऊंची बात का नाश करना है और हर भावना को कैद करके मसीह का आज्ञाकारी बनाना है? वो जो संसारिक ज्ञान, सिद्धांतों और मनुष्यों की बुद्धि से भरे रहते हैं, उन्हें परमेश्वर पर विश्वास करना बहुत मुश्किल लगता है। वो इसीलिए क्योंकि उनके पास बहुत से शारीरिक विचार हो गए जो उन्हें परमेश्वर पर विश्वास करने में बाधित करते हैं। वे लोग किस तरह की प्रतिक्रिया देते हैं? जिन लोगों ने परमेश्वर को जाने बगैर अपना जीवन जिया होता है, और जब आप उनसे सुसमाचार का प्रचार करते हैं, कुछ लोग सुसमाचार को तुरंत ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन ज्यादातर मामलों में वो आसानी से ग्रहण नहीं कर पाते। वो उनके विचारों के कारण है, जो उनके शारीरिक सिद्धांत, ज्ञान के द्वारा उत्पन्न होते हैं। उससे वो सुसमाचार पर विश्वास नहीं कर पाते। हमारे प्रभु ने कहा कि वह प्रत्येक के पास जाएगा और उनके विचारों के द्वार को खटखटाएगा सबसे पहले। दूसरे शब्दों में, वो उन तक सुसमाचार पहुंचाता है उनके द्वारा जो परमेश्वर के वचन का प्रचार करते हैं। तो फिर वे जिनका हृदय भला है, वो अपने विचारों के द्वार को खोलेंगे, सुसमाचार को ग्रहण करेंगे और अंततः अपने हृदय के द्वार को खोलेंगे और प्रभु को ग्रहण करेंगे। आज संसार पाप से भरा हुआ है, इसलिए यह बहुत मुश्किल है ऐसे व्यक्ति को ढूंढना जो वास्तविकता में अपने मन को खोले सुसमाचार को ग्रहण करने के लिए।
100 में से 1 या 2 हो सकता है। 한두 사람 있을까요? 있다고 하면 यदि ऐसा है तो एक दिन में 100 लोगों को सुसमाचार का प्रचार कीजिए, तो फिर आपको 1 या 2 मिल सकते हैं 100 में से, 여기 장로님 है कि नहीं? 1년 내 전도 한 명도 못 हमारे एल्डर्स में 전도 안 했겠습니까? 1년 내 전도 안 했겠어요? कुछ ऐसे हैं 누가 만나서 जो अभी एक व्यक्ति को भी प्रचार नहीं कर पाए हैं, 열매도 못 단다. और यद्यपि वह 365 दिनों में सुसमाचार प्रचार करे तो भी उसे कोई ग्रहण नहीं करता। 그런데 어떤 सा람들은 कुछ दूसरे सुसमाचार को इनकार करेंगे। 어떤 사람 अक्सर कुछ लोग सुसमाचार को ग्रहण करते हैं लेकिन ज़्यादातर इनकार करते हैं। शारीरिक विचार 이론에서 जो शारीरिक कल्पनाओं से और ज्ञान से उत्पन्न होते हैं, उससे वो प्रभु का इनकार करते हैं। वो अपने विचारों का द्वार प्रभु के लिए नहीं खोलते, वरन शत्रु, दुष्ट और शैतान के लिए उसे खोलते हैं। 열어 주지요. उदाहरण के लिए बाइबल कहती है कि यीशु जो परमेश्वर है इस धरती पर आया और मनुष्य देह में आया। यीशु पवित्र आत्मा के द्वारा गर्भ में आया और कुंवारी से पैदा हुआ। 잉태되어 동정녀의 몸에서 나셨지요. लेकिन संसारिक ज्ञान 따르면 ये कहेगा कि जीवन केवल पुरुष के शुक्राणु और महिला के अंडाणु के द्वारा ही अस्तित्व में आता है। 잉태가 됩니다. 여러분 남자 इसलिए जब आपके माता और पिता प्रेम प्रसंग करते हैं तो फिर आप उनके शुक्राणु और अंडाणु के द्वारा अस्तित्व में आते हैं और फिर आपका जन्म होता है। 가지고 났어요. ये इस तरह से होता है। 낳고 싶어 낳은 거 아니에요. 여자를 낳을지 남자 इससे बढ़कर वो कुछ नहीं कर सकते। 된다고 해도 आपके जन्म से पहले कौन जानता है कि आप महिला हो या पुरुष हो? वो केवल आपको जन्म देते हैं, फिर पता चलता है कि आप पुरुष है या महिला है। लोग इस बात पर नियंत्रण नहीं कर सकते। इसीलिए हमारे पास, हमारे परिवार में, हमारी कलीसिया में 6 या 7 बेटियां हैं एक परिवार में। 이 세상 지식이 वो जिनके पास संसार का यह ज्ञान होता है वो ये सोचेंगे कि कैसी एक महिला जो पुरुष को नहीं जानती गर्भवती हो सकती है और जन्म दे सकती है। 뭔가 하는 의심의 생각이 듭니다. वो कुछ नहीं कर सकते, वरन संदेह ही करते हैं, क्योंकि बाइबल कहती है कि हमारा प्रभु शुक्राणु और अंडाणु के एकीकरण से पैदा नहीं हुआ, वरन पवित्र आत्मा के द्वारा। 성령으로 잉태되어 इसलिए वो विश्वास नहीं कर सकते। 그 의심의 생각 믿을 수가 없어요. वो विश्वास नहीं कर सकते इसे, वरन वो संदेह ही करते हैं। 사단은 이때를 शैतान इस मौके को जाने नहीं देता, वरन उस व्यक्ति को उसी विचार पर डटे रहने के लिए उकसाता है। वो शारीरिक विचार को हिष्ट पुष्ट बनाएगा। सबसे पहले इस व्यक्ति ने हो सकता है हल्के रूप से संदेह किया हो, लेकिन बाद में वो न्याय भी कर सकता है यह कहकर कि यह मूर्खता है या फिर यह झूठ है। परिणाम स्वरूप वो सुसमाचार को ग्रहण नहीं कर सकता। 하물며 예수 और अब वो कैसे विश्वास कर सकते हैं कि यीशु क्रूस पर मरा और तीसरे दिन फिर जी उठा? 사실은 어떻게 कैसे वो विश्वास कर सकते हैं इस पर? 완전히 돌아가 वो मरा, उसने सांसें रोक ली, वो गाड़ा गया और तीसरे दिन मृतकों में से फिर जी उठा। कैसे वो विश्वास कर सकते हैं? ये पूरी तरह से मूर्खता सुनाई पड़ती है। 근데 संसारिक लोग या कुछ मसीह ऐसे भी है जो ये कहते हैं कि मानवीन चर्च कहता है कि ड्रैगन फ्लाइज आकाश से आते हैं, यहाँ तक कि ड्रैगन फ्लाइज का उनके पास गीत भी है। 어떻게 믿겠어요? वो कैसे विश्वास कर सकते हैं? वो अपने शारीरिक विचारों से विश्वास नहीं कर सकते हैं। 그러나 선한 사람 लेकिन भले हृदय के लोग वो जांचने की कोशिश करेंगे, सोचने की कोशिश करेंगे कि कुछ ना कुछ तो होगा, लेकिन ज्यादातर लोग इनकार करने की कोशिश करते हैं। वो विश्वास करने से इनकार करते हैं क्योंकि उन्हें यह मूर्खता जान पड़ती है। 거기에다가 또 한 और इससे बढ़कर कुछ और भी चल रहा है। 잠자리가 앞에서 उन्हें सुनने को मिलता है कि ड्रैगन फ्लाइज आकाश में कहीं नहीं से आ रही है, 더 황당한가? उनकी आंखों के सामने। 제가 क्या ये 3 साल पहले था 때 수련회 जब मैं हमारे सदस्यों के साथ था समर रिट्रीट में? शायद ये 2 साल पहले था। हाँ, क्योंकि मैं समर रिट्रीट में नहीं गया था। 안 갔을 때인 것 같아요. 우리 성도들은 수련장에 있고 나는 जब हमारे सदस्य रिट्रीट के स्थान पर थे, मैं अपने कमरे में अकेला था। 내다보면서 मैं पार्क को देख रहा था। 잠자리나 이제 세려고 वहाँ पर एक पार्क था, जैसे कि आप जानते हैं। 그래서 이렇게 이제 मैं ड्रैगन फ्लाइज जो बाहर है उन्हें गिनने की कोशिश कर रहा था। 잠자리가 반갑고
और मेरी आंखों के सामने ड्रैगन फ्लाइज आना शुरू हो गई। तुरंत, बिना कहीं से, मेरा मतलब है कहीं नहीं से ड्रैगन फ्लाइज वहाँ आना शुरू हो गई। मैं उन तक नहीं पहुँच पाया क्योंकि वहाँ खिड़की थी, लेकिन वो वहाँ पर थी। सबसे पहले मैंने सोचा कि ये कैसे हो सकता था, शायद वो कहीं से आई होगी। लेकिन फिर मैंने वह देखना शुरू किया कि वो आ कहाँ से रही हैं, और मैंने एहसास किया कि मैं गलत था। ड्रैगन फ्लाइज मेरी आंखों के सामने प्रकट हो गई। आपको याद है मैंने आपको बताया था। और फिर ऐसे बहुत से जिन्होंने उसी चीज़ का अनुभव लिया, उन्होंने मेरी बात पर भरोसा किया। बहुत से लोग कहेंगे कि ड्रैगन फ्लाइज कहीं नहीं से कैसे आ सकती है, प्रकट हो सकते हैं। लेकिन इस साल आपने उसका बहुत ज़्यादा अनुभव लिया। आत्मिक क्षेत्र से वो बाहर आती हैं, आत्मिक क्षेत्र से वो प्रकट होते हैं। जब हम पुनरुत्थान के बारे में प्रचार करते हैं, लोग साधारणतः विश्वास नहीं करेंगे, ये कहते हुए कि एक बार अगर मनुष्य मर जाए वो तो अंत है। कैसे संभव हो सकता है कि मनुष्य फिर से जी उठे? इसलिए आप जानते हैं कि बाइबल हमें सब बातों की उत्पत्ति कहती है। जैसे कि बाइबल में परमेश्वर ने स्वर्ग और पृथ्वी को बनाया और कुछ नहीं से सब कुछ को उत्पन्न किया। उत्पत्ति की किताब से शुरू होकर और इब्रानियों की किताब में भी कहा है कि परमेश्वर ने कुछ नहीं से सब चीज़ों को इस ब्रह्मांड में रचा है। उसने कुछ नहीं से कुछ को उत्पन्न किया है। संसार के बहुत से लोग डार्विनिज्म पर विश्वास करते हैं। वो सिर्फ ये सोचते हैं कि संसार की रचना वो केवल एक काल्पनिक है, जबकि वह एक तथ्य है, क्योंकि वह उनके ज्ञान और सिद्धांत से बिल्कुल अलग है जो उन्होंने इस संसार में सीखा है। आधुनिक समाज में जैसे जैसे विज्ञान विकसित हो रहा है तेजी के साथ, बहुत से लोग अंधे होकर विज्ञान पर विश्वास करते हैं। वे सोचते हैं कि वैज्ञानिक के सिद्धांत कहीं ज़्यादा सामान्य हैं और ज़्यादा भरोसेमंद ज्ञान है। हालांकि ऐसे बहुत से नियम और सिद्धांत हैं जिन्हें प्रयोगों के द्वारा प्रमाणित किया गया है कि वे असत्य हैं। ऐसे बहुत से नियम और सिद्धांत हैं जिन्हें प्रयोगों के द्वारा प्रमाणित किया जा चुका है। ये नियम इस पहले आयाम में सत्य हो सकते हैं, लेकिन इस आयाम से ऊपर आत्मिक आयाम में जो मैं कहूँगा वो सत्य नहीं हो सकते। यदि कोई इस बात का इनकार करे तो वह ज्ञान जिसे वो सत्य समझता है उसके द्वारा उसके पास शारीरिक विचार हो सकते हैं जो परमेश्वर के विरोध में है, चाहे उसका ज्ञान सत्य ही क्यों ना हो। आप जिनके पास इस संसार से बढ़कर कहीं ज्यादा उत्तम ज्ञान है, आप वास्तविकता में बुद्धिमान हैं। यह ज्ञान प्रभु यीशु मसीह का ज्ञान है जो साफ रीति से मेल का और आशीषों का मार्ग दिखाता है इस धरती पर हमारे जीवन के दौरान। और सबसे बढ़कर यह हमें स्वर्ग प्राप्त करने के मार्ग बताता है जो सबसे बढ़कर बहुमूल्य खजाना है। प्रेरित पौलुस इस बात को हृदय से समझता था, इसलिए उसने इस संसार के तमाम ज्ञान, सिद्धांत, भावनाओं और कल्पनाओं को नाश किया और तुच्छ समझा। हालेलुया। सर्वशक्तिमान प्रेमी पिता परमेश्वर, कृपया अपना हाथ तमाम भाई और बहनों पर रखें जो इस वक्त यहाँ पर इस प्रार्थना को ग्रहण कर रहे हैं। अपना हाथ तमाम सदस्यों पर रखें, शाखा कलीसियाओं में और स्थानीय कलीसियाओं में, और तमाम GCN टीवी दर्शकों पर और मानवीन टीवी दर्शकों पर, और वो जो इस सभा को सैटेलाइट, केबल और इंटरनेट के द्वारा संसार भर में देख रहे हैं, उनके हृदय में विश्वास बोइए और उनके नकारात्मक विचार और शक दूर कीजिए। तमाम क्लेश और आजमाइशें उन्हें छोड़ के चले जाएं। सिर से लेकर पैर तक उनके सभी बीमार और दर्द भरे अंगों को, अंदरूनी अंग, कोशिकाएं, उत्तक और तंत्रिकाओं समेत पवित्र आत्मा की आग के द्वारा जला दीजिए। सृष्टि की ज्योति उन पर आ जाए। यीशु मसीह के नाम से मैं आज्ञा देता हूँ, शत्रु, दुष्ट और शैतान, तमाम बीमारियां, रोगाणु, विषाणु और निर्बलताएं दूर हो। ज्योति उन पर चमके। उनके तमाम असाध्य और अंतकारी रोग पवित्र आत्मा की आग के द्वारा झुलसा दीजिए। तमाम प्रकार की महामारियां और संक्रामक रोग, मलेरिया समेत दूर कीजिए। तमाम नई और अज्ञात बीमारियां स्वाइन फ्लू सहित उनसे दूर हो, साफ हो जाएं और वो ठीक हो जाएं। तमाम संक्रामक रोग जैसे कि जुकाम और बुखार उनसे दूर हो। पिता, उन्हें हर प्रकार के रोगाणुओं और विषाणुओं से और बैक्टीरिया से सुरक्षा दीजिए।
उन्हें चंगा कीजिए तमाम प्रकार के कैंसर, पेट के कैंसर, फेफड़े के कैंसर, जिगर के कैंसर, छाती के कैंसर, गर्भ के कैंसर और आंतों के कैंसर से। 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, और तमाम दूसरी बीमारियां जैसे कि एड्स, लुकेमिया, दिमागी रक्तघात, उच्च रक्तचाप, धीमा रक्तचाप, हृदय की बीमारी, फेफड़े की बीमारी, मधुमेह, स्त्री रोग और थायराइड की बीमारियां और तमाम सूजन और जलन दूर हो। पोलियो, लकवा, गठिया, हर्निएटेड डिस्क और दूसरी बीमारियों से वे चंगे हो जाएं। तमाम दूसरे दर्द उनसे गायब हो जैसे कि पेट दर्द, सिर दर्द और मानसिक दर्द, मिर्गी, स्वलिनता, उदासी, तंत्रिका रोग और तमाम दूसरी मानसिक बीमारियों से वे आज़ाद हो जाएं। तमाम प्रकार के लकवे से वे खुल जाएं, उठें, चलें और वे कूदें। 기도 잘 वे अच्छी आंखों की दृष्टि प्राप्त करें, अच्छी सुनने की शक्ति प्राप्त करें, अंधों की आंखें खुल जाएं, बहरे सुनने लगे और गूंगे बोलने लगे। 하고 후유증 दुर्घटना के तमाम दुष्प्रभावों को चंगा कीजिए, उनकी टूटी हड्डियां ठीक कीजिए, उन्हें जलन से ठीक कीजिए, जलन और दहन संवेदनाओं से दूर हो। 올라가라. 아버지 흉 पिता, कोई दाग वहां न रह जाएं। 원합니다. 마약을 피로다여 तमाम प्रकार की नशे की लत से, जहर पदार्थ और उनके इस्तेमाल से साफ हो जाओ। 신경과 पिता, मरी हुई कोशिकाओं, ऊतक और तंत्रिकाओं को फिर से जला दीजिए, मृतकों को जला दीजिए, उन्हें आशीष दीजिए गर्भधारण की। पिता, कृपया उन्हें गर्भधारण की आशीष दीजिए। यीशु मसीह के नाम से मैं आज्ञा देता हूँ, शत्रु, दुष्ट और शैतान, हवाओं के शासक, अंधकार की सेनाएं और उनके दास उनसे दूर हो। बुरी आत्माएं, अशुद्ध आत्माएं, झूठी आत्माएं, धोखे की आत्माएं, झूठ की आत्माएं, अलग करने वाली आत्माएं और तमाम अंधकार के बल दूर हो। दुष्टता के तमाम बंधन खुल जाएं, अंधकार दूर हो, ज्योति आ जाए। 기도 पिता परमेश्वर, उन्हें ताकत दीजिए कि वे प्रार्थनाओं में पुकारें, सामर्थ्य दीजिए पापों को दूर करने की और वे पवित्र हो जाएं। 영혼이 잘됨과 वो भले स्वस्थ में बने रहे जब उनका प्राण समृद्ध होता है। उनके परिवारों में भी सुसमाचार का प्रचार किया जाए। उन्हें सुरक्षा दीजिए तमाम प्रकार की दुर्घटना और विपत्तियों से और आशीष दीजिए कि वे एक संपन्न जीवन सब बातों में जीने पाएं। 성령의 불담으로 कृपया अपने बच्चों को, उनके घर, कार्यशालाओं और व्यापारों को सुरक्षा दीजिए पवित्र आत्मा की आग की दीवार से, स्वर्गीय सेना, स्वर्ग दूतों और अपनी धधकती आंखों के द्वारा। विद्यार्थियों को बुद्धि और समझ दीजिए 수 있는 뜨거운 और उनके हृदयों को और भी जुनून और पढ़ाई की इच्छा से भर दीजिए। उनके हृदय और मनों को संसारिक चीजों से दूर रखें और उनके हृदय में और भी परमेश्वर के लिए जोशीला प्रेम रोपी। अपने बच्चों को आशीष दीजिए और वो आपको सब बातों में महिमा दें, जो कुछ भी वो करें, चाहे वो खाए पिए या जो कुछ भी करें। 나는 하나님을 वो अंगीकार करने पाएं और गवाही देने पाएं जीवित परमेश्वर की, यह कहकर कि मैं परमेश्वर से मिला हूं, मैंने परमेश्वर का अनुभव किया है और उससे यह आशीषें और उत्तर प्राप्त किए हैं। पिता परमेश्वर, आपका धन्यवाद, सारी महिमा केवल आपको मिले। हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ, आमीन।